हेलो फ्रेंड्स, क्या आपके नेम में लेटर्स रिपीट आते हैं लाइक डबल आर, डबल एन, डबल ई, डबल एम, डबल के, डबल ए? तो अगर ये सब आपके नाम में रिपीट आ रहे हैं कॉन्जिक्यूटिव, तो आपको काफ़ी सारे हेल्थ इश्यूज़ या फिर अदर इश्यूज़ हो सकते हैं। तो अगर आपके नाम में रिपीटेड लेटर्स हैं तो आप उनको हटा दीजिए, वो हटाना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और अगर आपके नाम में SH आता है कॉन्जिक्यूटिव, तो उसे भी हमको हटाना पड़ेगा, अदरवाइज़ हमको बैक पेन एंड अदर हेल्थ इश्यूज़ भी आ सकते हैं। तो इतना चेंज तो आप अपने नेम में अभी कर लीजिए।